الحمد لله رب العالمين خلق الإنسان في أحسن تقويم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفينا أحمد مصطفى محمد مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين والطاهرين خصوصا سيدنا ومرشدنا وإمامنا أبا عبد الله الحسين بن علي السلام الله عليه وعلى جميع أجمعين وجميع أولياء الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إمام حسين علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت بیان کرنے کے لیے بشری زبان اس کا حق ادا نہیں کر سکتی ہے. کسی بشر میں یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ میرے آقا میرے مولا امام حسین کی حقیقت کو بیان کر سکے. ہم لوگ صرف نذرانے عقیدت کے طور پر جو معلومات ہم تک پہنچی ہیں اسی کو بیان کر کے اپنی سعادت حاصل کرتے ہیں. قرآن پاک احادیث پاک سے ان کی محبت ان کی خدمت ان سے محبت کا جذبہ رکھنا یہ واضح ہے, یہ طے شدہ امر ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. یہ حکم رب ہے, نص قرآن ہے کہ فرما دیجئے اے رسول آپ فرما دیجئے کہ میں تم سے اپنی نبوت کا تم سے معرفت الہی کا تم کو قرآن جیسی عظیم کتاب دینے کا تم کو اسلام میں داخل کرنے کا یہ تمام احسانات کا کوئی اجر تم سے نہیں چاہتا, کوئی اجر مجھ کو تم سے مطلوب نہیں ہے, صرف میری اقربا میری آل سے محبت کرو. یہ حکم رب ہے. اب اس کا منکر کافر, اس پہ عمل نہیں کرنے والا گناہگار. تو اب محبت اہل بیت آپ کے اوپر خدا کی طرف سے فرض ہوئی ہے, یہ کسی کے کہنے سے فرض نہیں ہوئی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے نبی سے کہلوا رہا ہے کہ آپ ان سے کہو کہ آپ کی اقربا سے محبت کرے. اب لفظ مودہ ہے, مودت فی القربا ترجمہ ہر کتاب میں آپ دیکھیں گے کہ ترجمہ محبت کا لیا گیا ہے. جب محبت کا ہی ترجمہ لیا گیا ہے تو پھر یہ مودہ کا لفظ کیا ہے؟ محبت بھی تو عربی لفظ ہے, محبہ فی القربا کیوں نہیں بولا گیا, مودہ فی القربا کیوں بولا گیا؟ تو اب مفسرین اور محققین اور عربی ادب کے جو ماہرین ہیں ان کا اس معاملے میں کہنا یہ ہے کہ مودہ اور محبہ یہ دو میں فرق کیا ہے, دونوں کا معنی محبت ہی ہے مگر فرق اس کو اس طریقے سے سمجھو کہ اگر مینڈک کو پانی سے نکال دیا جائے تو وہ زندہ رہتا ہے, مینڈک کو اگر پانی سے نکال دیا جائے تو وہ زندہ رہتا ہے, مچھلی کو اگر پانی سے نکال دیا جائے تو وہ مر جاتی ہے. تو مینڈک کو نکالنے جو پانی سے نکالنے کے بعد جو زندہ رہتا ہے وہ ہے محبت, اور مچھلی کو پانی سے نکالنے کے بعد جو مر جاتی ہے وہ ہے مودہ. تو پتہ چلا کہ محبت اہل بیت کے بغیر تمہاری موت ہے, محبت اہل بیت تمہاری زندگی ہے, اس کے بغیر تمہاری موت ہے. اب احادیث شریف میں بہت ساری احادیث ان کے مناقب میں ان کی شان میں اتری ہیں, اور جو سب سے اہم ترین حدیث جو میں صرف کیونکہ وقت بہت کم ہے میرے پاس
तो मैं मुख्तसर करके बताना चाह रहा हूँ कि आप अक्सर लोगों को आपको हदीस सुनाई जाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें दो भारी चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ। अक्सर लोग यही रिवायत की किताब और सुन्नत, ये हदीस बनिस्बत उस हदीस की जो मैं आपको बोलने जा रहा हूँ कम दर्जे की, मुस्लिम शरीफ की जो सहीहैन में जो किताब सहीहैन है बुखारी और मुस्लिम, मुहद्दिसीन के पास जो सहीहैन कहा जाता है वो दो किताबों को सहीहैन कहा जाता है, वैसे फिर सियासिता है तो दो सही तरीन किताबें हैं वो हैं बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ। और मुस्लिम शरीफ की हदीस क्या है कि मैं दो तुम में भारी चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, उसमें एक किताब अल्लाह है जिससे मोहब्बत के लिए आपको किताब अल्लाह से रग़बत दिलाई गई कि इसको थामे रहो ये अल्लाह की रस्सी है, और दूसरी मेरी अहले बैत, किसी में मजाल नहीं है कि यह हदीस से इनकार कर सके। फरमाए कि मैं दो भारी चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, सुन्नत की हदीस भी है और सुन्नती की भी हदीस है बेशक, मगर वो बुखारी और मुस्लिम के दर्जे की नहीं है। बुखारी और मुस्लिम के मुस्लिम इमाम मुस्लिम अलैह जो है रज़ी अल्लाह ताला जो अपनी किताब में जिस हदीस को लेके आए हैं, मैं तमाम सेहत सही रिवायतों से क्या उसमें यह है कि मैं तुम्हें दो भारी चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब है और दूसरी मेरी अहले बैत है। इसको हम लोग छुपा देते हैं, इसका जिक्र नहीं करते ज्यादा, ये ईमान की बात नहीं है, ये ईमान की बात नहीं है। जो बात है उसको बताओ, नबी करीम अपनी अहले बैत से मोहब्बत का आपसे जो है हुक्म करें, आपको हुक्म दिए हैं अपने, फिर कुरान फरमा रहा है कि उनसे मोहब्बत करो। अब इसका अमल क्या आपके लिए हमारे लिए, सहाबा की जिंदगी में आइए, सहाबा की जिंदगी देखिए, चंद दो तीन वाक्यात शायद उसके आपको इशारतन काफी हो जाएंगे। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अपने दो साहिबजादों इमाम हसन इमाम हुसैन के साथ जा रहे, रास्ते में सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला मिले, हजरत उमर की आंख से आंसू जारी थे, पूछा गया कि क्या बात है, वो तो बोले इतने फैसले करता हूँ मुझे खौफ है कि किसी को कोई फैसला अल्लाह सुबहानहु व तआला की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ना हो और अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ ना हो। तो इमाम हुसैन फरमाते हैं कि चचा उमर आप खौफ मत करें, आपके फैसलों में अल्लाह की मर्ज़ी शामिल हाल होती है। अब आप बताइए कि मौला अली करम अल्लाह वजह खुद सैयदना उमर से उम्र में काफ़ी छोटे, उनके बच्चे ये जवाब दे रहे हैं, तो इसमें सैयदना उमर के लिए क्या खुशी की बात थी कि भाई आप अपने किसी दोस्त जो कम उम्र है उससे आप एक सवाल कर रहे हैं और उनका बच्चा है, तो हमारा अमल तो यह है कि बैठो बच्चे, तुम क्यों बीच में उठ रहे, तुम्हारा क्या दखल इन मामला में, यही तरीका है। मगर इमाम सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला जब उनसे जब फरमाए कि आपके फैसलों में अल्लाह सुबहानहु ताला का दखल होता है, अल्लाह ताला की मर्जी शामिल हाल होती है, तो फरमाए क्या शहजादो आप तस्दीक करेंगे, क्या आप तस्दीक कर देंगे। तो वो दोनों हजरात सैयदना अली की तरफ देखने लगे, तो हजरत अली करम अल्लाह वजह फरमाए कि तुम दोनों इस बात की तस्दीक कर दो और तुम्हारी तस्दीक पे मैं मोहर लगा देता हूँ। ये सैयदना उमर का फौर। फिर एक मरतबा जब माले जब तकसीम हो रही, जब तनख्वाहें मुकर्रर हो रही थी, तमाम असहाबे रसूलुल्लाह जो उनकी तमाम जो है उनकी तनख्वाहें मुकर्रर हो रही थी, तो हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमा मुकर्रर हुआ कि हसन इब्न अली 5,000 दीनार। ये सही अहादीस बता रहा हूँ, मैं आपसे कोई तारीख रिवायत नहीं बता रहा, वो तो मैं बाद में आपको थोड़ा पस मंजर करबला का बताऊंगा, मगर ये अहादीस बता रहा हूँ मैं आपसे कि हसन इब्न अली 5,000 दीनार, हुसैन इब्न अली 5,000 दीनार,
उसामा इब्ने जैद 3,500 दीनार, अब्दुल्ला इब्ने उमर 3,000 दीनार, अपने साहेबजादे को 3,000, उसामा इब्ने जैद को 3,500 और इमाम हसन और इमाम हुसैन को 5,500। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला बोले हैं, बाबा मोहतरम अमीरुल मोमिनीन, किस वजह से आप मेरे साथ ये नाइंसाफी करें? तो आप फरमाते क्या तू हसन और हुसैन की बराबरी करेगा? तो बोले नहीं, उनसे बराबरी का मामला नहीं है। उसामा इब्ने जैद को आप 500 रुपये मेरे से बढ़ के क्यों दिए दीनार? किस मामले में उसामा इब्ने जैद मेरे से फजीलत रखते हैं? मैं अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब का बेटा हूं, मैं बनू हाशिम का हूं और वो गुलाम जादे हैं, और किसी मामले में वो मुझ पर सबकत नहीं रखते, ना इल्म में, ना जिहाद में, ना किसी मामले में। तो बोले बेटा, बात यह है कि अल्लाह रसूलुल्लाह ने जो किया है मैं वो किया हूं, और अल्लाह की मशीयत यही है, इसलिए मैं इसके अलावा नहीं कर सकता। तो बोले क्या बात है? तो बोले उसामा इब्ने जैद रसूलुल्लाह का महबूब है, तू मेरा महबूब है, मैं मेरे महबूब को रसूलुल्लाह के महबूब पे कैसा रखूं? उसामा इब्ने जैद रसूलुल्लाह का महबूब है और तू मेरा महबूब है, मैं अपने महबूब को रसूल के महबूब पे नहीं रह सकता हूँ। अब बताइए आप कि हजरत जैद जो रसूलुल्लाह के गाज गुलाम थे, उनके साहेबजादे उसामा इब्ने जैद को एक मर्तबा अपनी मांडी पे बिठा के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीने से चिपका के बोले, ऐ अल्लाह मैं इसको महबूब रखता हूँ, तू भी इसको महबूब रख। और उसका पास अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला इस तरीके से रखते हैं, और आज हम हसन और हुसैन के बारे में गुफ्तगू करते हैं, वहां उसामा इब्ने जैद के बारे में गुफ्तगू नहीं हो सकती, और इनके बारे में तो रसूलुल्लाह फरमा रहे ये मेरे फूल हैं। अब बताइए कि नबी करीम के फूल तो क्या मतलब है इसका? हदीस शरीफ है ना, आप भी सुने हैं, रैहान मोहम्मद, कि ये नबी करीम के फूल हैं। तो नबी करीम की खुशबू है, वो नबी करीम की खुशबू है, तो ये कैसी मोहब्बत है कि उनकी खुशबू से दुश्मनी करो, उनकी खुशबू को नज़रअंदाज करो। अब आप और आइए, आप हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला नबी पाक अलैहिस्सलाम के पर्दा फरमाने के बाद मदीना छोड़ दिए, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला जिनके पैसों से हजरत बिलाल आज़ाद हुए थे, गुलामी से आज़ादी मिली थी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला जो है उनकी कीमत अदा करके उनको आज़ाद करवाए थे, वो फरमाए क्या बिलाल तुम हमारे लिए अज़ा नहीं पढ़ेंगे? तो बोले नहीं, अब मेरे आका मेरे सामने नहीं है तो मैं अज़ा नहीं पढ़ सकता, मैं जब उनको देखता था तो मोहम्मद रसूलुल्लाह जब उनका चेहरे पाक देख के पढ़ता था, अब मेरे में हिम्मत नहीं है कि मैं अज़ा पढ़ूँ। मदीना छोड़ दिए, दमिश्क चले गए। एक साल के बाद अचानक फजर की नमाज के बाद उठे और अपने ऊंट पे सवार होकर निकले, लोग बोले कि बिलाल किधर? तो बोले मेरे दोस्त मोहम्मद रसूलुल्लाह नाराज है मुझसे। बोले बिलाल तुम मुझे भूल गया, तो अब मेरे आका की जियारत के लिए जा रहा हूं। तो अब इससे कसदे जियारत से सफर करना भी जायज हुआ। ये रिवायत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह की है। तो अब मदीने शरीफ पहुंचे, जैसे मदीने शरीफ पहुंचे तो नबी पाक के रोजे पे हाजिरी दिए, तो बाजू हुजरा था बीबी फातिमा का, तो इमाम हसन और इमाम हुसैन दौड़ते हुए आए, तो बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला का विसाल होकर 6 महीने हुआ था, तो दो शहजादों को सीने से लगा के बहुत रोने लगे,
कि इतनी कम उम्र में जो है माँ का साया उड़ गया। तो लोग जानते थे हजरत बिलाल को, तो इमाम हसन और इमाम हुसैन से फरमाया कि आप इनसे कहो कि अज़ान पढ़े। तो वो दोनों आगे आके बोले कि इमाम बिलाल आप अज़ान पढ़िए, अल्लाह उसके हबीब की कसम है बिलाल इनकार नहीं कर सके। समझने की बात है, अबू बकर को इनकार कर दिए थे, मगर जब इमाम हसन और इमाम हुसैन आके बोले कि अज़ान पढ़ो, तो बोले कि ठीक है ज़रूर पढ़ूंगा, एक शर्त मेरी भी है, एक शर्त मेरी भी है। बोले वो क्या? बोले आप दोनों मेरे सामने खड़े इसलिए कि ये दोनों को मिला दिए तो मुकम्मल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो जाते थे। अहादीस में आया है कि दोनों की शबी अगर मुकम्मल कर ली जाए तो वो मुकम्मल नबी पाक अलैहिस्सलाम की शबी थी। तो बोले कि चूंकि अब मैं अज़ान पढ़ूंगा तो लिहाजा आप मेरे सामने। तो इस तरीके से बेहिसाब वाक़िया है कि सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु हज़रत हसन इब्ने अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कंधों पर बिठा के ले जा रहे हैं। मेरे भाई सुनने में बड़ी आसान बात लगती है, सुनने में बड़ी आसान बात है, तजुर्बे में नामुमकिन है। इसलिए कि आप बताइए कि कौन सा जी शऊर आदमी मार्केट में अपनी औलाद को कंधे पे लेके निकलता है? घर में खेल लेना अलग चीज़ है, गार्डन में खेल लेना अलग चीज़ है, मगर मार्केट में गया तो कोई भी अपने बच्चों को कंधे पे नहीं बिठाता। इसलिए कि लोग देख के हंसी उड़ाएंगे, अरे क्या इतना पढ़ा लिखा, इतने बड़े अहदे पे, इतनी बड़ी जगह पे, ये क्या बच्चों की जैसी हरकतें कर रहा। मगर मेरे आका नबी पाक अलैहिस्सलाम इमाम हसन को अपने कंधे पे लेके जा रहे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु देख के बोले सुभान अल्लाह, क्या सवारी है, क्या सवार, क्या सवारी है, नहीं क्या सवार है, सॉरी क्या सवारी है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम पलट के बोले अबू बकर वो नेमर राकिब। बोले सवार पे बड़ा शान का, अरे मैं अपने कंधे पे इनको उनको थोड़ी बिठाऊंगा, मेरे कंधे पे बैठने के लिए यही लायक है और कोई दूसरा मेरे कंधे पे नहीं बैठ सकता। तो अब इन अजमतों के बाद उनसे मोहब्बत करना, उनकी मोहब्बत में, उनकी गम में, उनकी शहादत के ऊपर बैठना, दिल में रंज महसूस करना, ठीक है हम शियाओं की तरह आपसे नहीं बोलेंगे कि मातम करो, मगर आप गम एहसास महसूस करो, महसूस करो, याद करो कि क्या वाकया हुआ, किसके साथ हुआ, किसके साथ हुआ ये। अब ये अजमत इमाम हुसैन के बारे में मैं आपको कुरान और हदीस से चंद बातें बता दिया, सहाबा के अमल से, और एक एक बात आप तहकीक कर ले सकते हैं कि सहाबा का अमल उनके बारे में क्या था, सहाबाए किराम उनकी अजमत में किस तरीके से उनकी अजमत को रवा रखे और उसकी हद दर्जे कोशिश करे कि इनकी अजमतों में कभी फ़र्क ना पड़े। जैसे दो तीन वाक़ियात आपसे, फिर हदीस नबी फरमा रहे हैं कि मेरी अहले बैत से मोहब्बत करो, खुदा फरमा रहा है कि उनके नबी की आल से मोहब्बत करो, तो ये हमारे ईमान का जुज़ हुआ। अब इससे मुमकिन काफिर है, नहीं करने वाला गुनाहगार है, तो जो करेंगे वो मोहब्बत से फ़ायदा उठाएंगे। अब इसकी अब वाकई करबला के ज़िम्मन में अगर आप इजाज़त दिए तो चंद बातें, क्योंकि आजकल के जो फितने हैं, जो तालीम याफ्ता लोग हैं, जो मुहक्किकीन अपने आप को कहते हैं, वो कबास कहते हैं कि इमाम हुसैन ने एक मुसलमा हुकूमत के ख़िलाफ़ बगावत की, बात कहते हैं कि इमाम हुसैन ने खिलाफत की लालच में, खिलाफत की उसमें जो है गलत तरीके से जो है ये फैसला लिया। तो ये सब बातें आपकी अक्ल के हिसाब से तो दुरुस्त हो सकती है, आपकी अक्ल के हिसाब से तो दुरुस्त हो सकती है, मगर इमाम हुसैन की अक्ल के हिसाब से दुरुस्त नहीं थी। आपकी अक्ल में उनकी अक्ल में, क्यों कि वो नबी पाक की गोद में पले थे, वो बीबी फातिमा के जिगर का टुकड़ा थे,
तो उनको अब अगर अखली अखली बात भी अगर आप नस्ल के ऊपर भी अगर आप जाना, अगर बफर्ज महाल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अगर खिलाफत भी मानते तो खुदा की कसम ये उनका हक था। क्यों हक था? इसलिए कि जब हजरत माविया इमाम हसन अलैहिस्सलाम से मुआहदा करे, जब इमाम हसन फरमाए कि माविया तुमको जैयद खिलाफत चाहिए ये ले लो, मुझे इससे सरोकार नहीं है, यह खिलाफत ले लो मगर मुझे मेरी चंद शर्तें हैं। आप क्या फरमाएं? मेरी चंद शर्तें हैं। तो इमाम हजरत माविया रज़ी अल्लाह ताला सादे कागज़ पर दस्तखत करके मुहर करके भेज दिए, बोले शर्तें आप लिख लो। ये इब्ने खल्दून इब्ने कसीर जैसे मौरखीन की रिवायत बता रहा कि शर्तें आप लिख लो, खिलाफत दे दो। तो उसमें बहुत सारी शर्तें आपने लिखी, उसमें एक शर्त ये थी कि जब तक आप जिंदा रहेंगे ये खिलाफत आपके पास रहेगी, आपके मरने के बाद ये खिलाफत हम में वापस आएंगी। तो इस तरीके से भी इमाम हुसैन का दावा खिलाफत भी सच होता। क्यों? कि वो वादा खिलाफी भी हुई, मगर यह मसला वो नहीं था। देखिए भाई, आप बताइए कौन सा ऐसा अकल और बालिग आदमी है जो जंग करने जाके अपने दूध पीते बच्चे और मासूम बच्चियों को और बीवियों को लेके जाता है? बताइए आप घर में बैठे हैं, पता चला महल्ले में हल्ला हुआ तो फौरन आप अपनी बीवी बच्चियों को मासूमों को अंदर करके बोलते, जवान बच्चों को बोलते चलो बाहर चलो। ये कौन सी जंग में जा रहे हैं आप कि जो है मासूम बच्चियों को दूध पीते शीरकार जो है सबको लेके निकल गए? नहीं। अब लोग बोलते कि नहीं हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर उनको रोके, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास उनको रोके, बेशक रोके मगर उसके बाद क्या हुआ? इमाम हुसैन अली मुकाम ने फरमाया मैं इस्तिखारा देखूंगा। तो ये मेरा आपका इस्तिखारा नहीं था, ये वो इस्तिखारा पे करने वाला था जिसके घर में कुरान उतरी, जिसके मुंह में नबी पाक अलैहिस्सलाम अपनी ज़बाने मुबारक रखते थे, वो उनका इस्तिखारा था मेरे भाई। उन्होंने फरमाया कि मैं इस्तिखारा देखूंगा और जो अल्लाह की तरफ से मुझे हुक्म होगा मैं उस पर अमल करूंगा। उसके बाद जब आगे बढ़े तो पता चला कि मर्जी मशीयत इलाही यही थी। अब तमाम बहसें बेकार हो जाती कि वो गलत थे सही थे, क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से उनको यह हिदायत मिली कि चलो पूछ करो। अगर उस वक्त भी आप चाहते तो मक्के में कई हजार ऐसे आशिकान रसूल थे जो उनके साथ जंग में शरीक हो सकते थे, मगर आपने किसी को नहीं दिया, सिर्फ अपने कुंबे को लेके आप निकल चले करबला की तरफ। अब जब मौका आया हुर्जब आके उनको चारों तरफ से घेर लिए तो बोले कि क्या चाहिए? तो बोले यजीद की बैत, यजीद की बैत इब्ने जियाद के हाथ पे करो। तो क्या आप क्या फरमाए? आप बोले कि ठीक है, या तो मुझे मक्का वापस जाने दो या यजीद से मिलने दो। तो बोले नहीं, ना ये शर्त पूरी हो सकती ना ये शर्त पूरी होंगी, तो फिर क्या चाहिए? तो बोले यजीद की इतने ज़ियाद के हाथ पे यजीद की बैत करना। मेरे भाई, यजीद के हाथ के यजीद की बैत का क्या मतलब है? आप समझ रहे कि यजीद को खलीफा मान लेना इमाम हुसैन के लिए कोई मुश्किल काम था? नहीं। अरे जिसको जन्नत की सरदारी मिली वो ये खिलाफत की क्या परवाह करता है? अरे नबी करीम अलैहिस्सलाम जी फरमा दिए ना कि अल हसन वल हुसैन सैयद शबाब वल अहलुल जन्ना, ये मेरे दोनों नवासे ये हसन और हुसैन ये तो जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। तो ये जन्नत की जिसको सरदारी मिल गई, वहां की अबदुल आबाद की खिलाफत हमारा सब कुछ मिल गई थी, ये खिलाफत नहीं। यजीद की खिलाफत का सबसे बड़ा राज ये था कि यजीद को रसूल अकरम अलैहिस्सलाम के मिंबर का मुस्तहक समझना। अगर इमाम हुसैन यजीद की खिलाफत मान लेते तो ये तस्दीक हो जाती कि यजीद नबी का जानशीन है।
یہ امام حسین کے لیے بہت مشکل کام تھا، کیونکہ ایک فاسق کو فاجر، ایک گناہگار کو نبی کی مسند کے اوپر تسلیم کر لیتے تو یہ قیامت تک کے لیے ایک فتنہ ہو جاتا، ایک قیامت تک کے لیے فتنہ ہو جاتا کہ ایک فاسق و فاجر بھی اللہ اس کے رسول کی مسند کا جانشین ہو سکتا. یہ راستہ تھا اس کو. خلافت ان کے لیے یہ مسئلہ نہیں تھا. آپ جو فرما رہے ہیں کہ جو انہوں بغاوت، ارے انہوں یزید کی خلافت کو نہیں مان سکتے تھے، ان کے لیے ناممکن تھا. اس لیے تو مدینہ سے نکل کے مکہ چلے گئے. کیوں پیچھے پڑا یزید کہ امام حسین کو گروپ بنا رہے تھے، امام حسین اس کے خلاف کوئی سازش کو کوئی ہتھیار استعمال کر رہے تھے. آپ خاموش مدینہ میں بیٹھے، جب پریشر پڑ گیا تو آپ مکہ چلے گئے. اب مکے میں بھی جب پریشر پڑ گیا تو آپ نکل کے بولے چلو ٹھیک ہے بھائی، اب جب آگے لوگ ہم کو بلا رہے ہیں تو جب ہمیں چلیں گے. اب تو مسئلہ یہ نہیں تھا کہ خلافت چاہیے، یہ صرف حق اور باطل کی جنگ تھی، حق اور باطل کی. اسی وجہ سے ابھی آپ نے شروع میں جو سیدنا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ، میرے بھائی غریب نواز کوئی شاعر نہیں تھے، غریب نواز کوئی فلسفی نہیں تھے، غریب نواز کوئی منطق وہ نہیں تھے، غریب نواز اللہ کے دوست تھے، سلطان الہند ہے، اولیاء کے سردار ہیں. کیا بات تھی غریب نواز سرکار کیسا فرما دیے، حقا کے بنا لا الہ است حسین. کیا مطلب ہے اس کا، کیا مطلب ہے؟ خدا کی قسم لا الہ کی بنیاد حسین ہے. نعرہ تکبیر، یہ مطلب یہ ہے. اس لیے کہ جب عربی زبان میں جب حقا کہا جاتا ہے تو وہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی قسم کی طرف اشارہ ہے. وہ نہیں کہ نہیں حق بات ہے، نہیں حق بات تو بے شک ہے، مگر وہاں پر قسم کھا رہے ہوں اور قسم کھا کے بول رہے ہیں کہ لا الہ کی بنیاد حسین ہے. اس لیے کہ کلمے کو بقا ملی، کلمے کو زندگی ملی، وہاں سے حق اور باطل کا فیصلہ ہو گیا، حق اور باطل کا فیصلہ ہوا. اگر دیکھیے آپ ذرا بتائیے کہ یہ کون سی قوت ہے، یہ کون سی قوت ہے؟ یہ صرف اور صرف ذوالفقار حیدری، حیدر اکرار کی حمایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت تھی. یہ نبی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مرضی کے، ورنہ کیا بات. دیکھیے آپ تین دن کے پیاسے، تین دن کے فاقے، رہنے کے لیے نیچے ریت، اس کے بعد کیا کرے؟ صبح سے لے کے عصر تک کیا کرے؟ صرف لاشوں کو اکٹھا کرے، صرف لاشوں کو اکٹھا کرے. کس کی لاشیں؟ لخت جگر کی لاش، علی اکبر کی لاش جو ہو بہو رب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شباہت، معصوم علی اصغر کی لاش، اور محمد کی لاش، قاسم کی لاش، علی حضرت عباس علمبردار کی لاشیں، یہ پورا ان کا کنبہ تھا. ایک ایک لاش کو اکٹھا کرتے لاتے گئے، ایک ایک لاش کو لاتے گئے رکھتے گئے. 54 برس کی عمر ہے، غم کا یہ حال ہے، غم کا یہ حال ہے کہ فاقہ کا ہے، اور پھر پیچھے گھر میں سوائے عورتوں کے کچھ نہیں ہے. ایک بیمار بیٹا ہے زین العابدین علیہ السلام، اور صرف عورتیں ہیں، کسی کا فکر نہیں. ارے یہ توکل کی یہ شان بتائے کہ اللہ پہ بھروسہ ایسا ہوتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ بھروسہ ایسا ہوتا ہے کہ جب میں اللہ کی راہ میں جاؤں گا تو یہ میرے کنبے کا اللہ محافظ ہے، یہ میرے کنبے کا اللہ محافظ ہے. یہ تمام ہونے کے بعد عصر کی وقت جب آپ گھوڑے پہ سوار ہوتے ہیں تو مورخین لکھے ہیں آپ کے مقابل میں کتنی فوج تھی، بعد بولے 1,00,000، بعد بولے 50,000، بعد بولے 10,000، چلیے کم سے کم کا فگر پکڑ لیجئے 10,000. اب بتائیے ایک کا مقابل 10,000 ہے تو کون عقل مند آدمی ہوں گا؟ یہ کون سی دنیا کی عقل مندی کی بات کر رہے ہیں کہ جو ایک آدمی ایک 10,000 کے مقابل جنگ کے لیے جائے؟ نہیں، معاملہ جنگ کا نہیں تھا، معاملہ انسان کی ناشکری کا،
कलमा गो जो कलमा पढ़ने वाले थे वो रसूल अकरम अलैहिस्सलाम से किस तरीके से उनकी आल से बुग़्ज़ रखते थे, जो कलमा पढ़ने के बाद में अल्लाह उसके रसूल के अहकाम की खिलाफ वर्जी करते हैं, अल्लाह उसके रसूल के अहकाम की को पायमाल करे हैं, ये बताना था कि मेरा नाना जो तुमको कुरान दिया, जो तुमको इस्लाम दिया, जो तुमको अल्लाह की मारिफत कराया, उसके साथ क्या सलूक करना, ये बताना था कि एक ऐसी नाशुक, इसलिए कि अल्लाह ताला कुरान में फरमाया कि इंसान कफूर है, नाशुकरा है इंसान, इंसान की तबीयत में नाशुक्री है, तो वह नाशुक्री का नमूना था। अब बताइए 54 बरस की उम्र में आप आगे बढ़े तो जब बोलते कि जब पहली बार चलाया तो मौरखे लिखते हैं कि सरों से सर ऐसे उड़ने लगे जैसे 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 तरबूज कटते हैं, तो खौफजदा हो गए। कितनी फौज खौफजदा हुई? 10,000। ये कौन सी ताकत थी? बातिल में ये ताकत नहीं होती मेरे दोस्त, ये सिर्फ हक की ताकत थी। ये चूंकि हक था, उसके बाद जब आप तो हुक्म हुआ कि इनको तीर बरसाओ, तीर बरसाने लगे तो पूरा जिस्म जब तीरों से छन्नी हो गया, तो जब आप घोड़े से गिरे किसी की मजाल नहीं थी कि उस हालत में भी आपसे मद्दे मुकाबिल तलवार का मुकाबला कर ले। तो मेरे यकीन, मेरे मुताले के हिसाब से दुनिया कायनात में, दुनिया में इमाम हुसैन से बड़ा दीलर कोई पैदा नहीं हुआ, इमाम हुसैन से बड़ा बहादुर और जंगजू कोई पैदा नहीं हुआ। इसलिए कि हालात के पस मंज़र देखिए आप, जो हालात से गुजर के आए मेरे भाई, खुदा ना करे, खुदा ना करे अगर थोड़ा गम हो जाए तो हमारे हाथ पर जवाब दे। एक से दो गम होने के बाद में चलने की सलाहियत नहीं रहती हमें, बैठ के आंसू बहाते हुए जो हा हा करते रहते, पानी दो, लाओ थोड़ा पानी डालो, ये कौन सी ताकत थी? ये ताकत यजदी थी, अल्लाह सुबहानहु व तआला, इसलिए कि नबी पाक अलैहिस्सलाम तैयार करे थे इमाम हुसैन को इस दिन के लिए। आप बोल रहे हैं कि इमाम हुसैन ऐसा करे, अरे उस दिन के लिए तैयार करे थे, क्योंकि इस मारेके में किसी में यह हिम्मत नहीं है कि वो मारेके में कामयाब उतरता सिवाय हुसैन इब्ने अली के। इसीलिए कि 3 साल के आप थे, आप 3 बरस के थे, उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा आगे बोले, या रसूलल्लाह मैंने एक ख्वाब देखा। क्या देखे? आपका बाजू कटा हुआ है, आपका बाजू कटा हुआ है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन को सीने से लगा के बोले, मेरी उम्मत मेरे इस नवासे को शहीद करेगी। ज़ईफ से ज़ईफ रिवायत बताइए कि कहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दुआ किया कि ऐ अल्लाह मेरे उम्मत, मेरे नबी, मेरे नवासों पे से शहादत डाल दे। बोलते कि नबी, अरे मेरे भाई बेहूदी बातें बंद करो। एक ज़ईफ रिवायत बताइए, जबकि बशारतें बीसों हैं, बीवी फातिमा तशरीफ लाई, ला के बोली कि या रसूलुल्लाह हुसैन नाराज है। क्यों नाराज है? तो बोले, आप हसन को हमेशा मुंह चूमते हैं और हुसैन का गला चूमते हैं, तो कुर्बान जाए उस बेटी के सब्र के, मासूम बच्चे हैं, 4-4 साल की उम्र है, 5 साल की, फरमा दे कि बेटी मैं उसका मुंह इसलिए चूमता हूं कि वो जहर से मरेगा, और मैं उसकी गर्दन इसलिए चूमता हूं कि वो शहीद होगा। तो वो बेटी के कुर्बान जाए ये नहीं बोले कि बाबा मेरे मासूम बच्चों के लिए दुआ करो, मेरे मासूम बच्चों के लिए आप कैसी खुशखबरी सुना रहे हैं, ये कैसी बशारत दे रहे, मेरे बाप हो गया कि मेरे बच्चों के शहीद हो जाएंगे। सुभान अल्लाह, वो सब्र भी क्या, इस्तकामत क्या है, तो चले गए। इसलिए मशीयत इलाही के ये लोग मशीयत के पाबंद होते, अल्लाह सुबहानहु तआला की रजा के ऊपर खुशी से इस्तकबाल करने वाले लोग थे। आप इनको ला के क्या छोटे मोटे बातों में जिक्र, आप किन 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 बहसों में इनको घसीट रहे हैं आप कि वो बगावत है, वो हिरिस है, वो लालच है। अरे भाई, कायनात की सरदारी मिलने के बाद में क्या पड़ा था ये? ये तो सिर्फ और सिर्फ उम्मत के लिए, कलमा तौहीद की हिफाजत के लिए। अब जाहिर में उसका फायदा क्या हुआ, जाहिर में जो फायदा क्या हुआ, उसके बाद फिर यजीद की जो हुकूमत का हशर हुआ वो तो आप लोग जानते हैं।
वो तो बहुत ही बुरी हालत में सूची दो ढाई साल में मर गया, उसका बेटा भी चंद दिनों के बाद में ख़त्म हो गया पर उम्र, तो पूरी हुकूमत ही जवाल में आ गई, फिर पूरा कब्जा बनू अब्बास की जो है अब्बासी हुकूमत का हो गया। मगर जो जो फ़ायदा ये हुआ कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला से ले के बनू मैया के दौर तक सिर्फ बैत एक ही होती थी, बैत एक ही हुए, दुनियावी और दीनी बैत एक ही अमीर के हाथ से होती थी। इस फितने के बाद में बैत अलग हो गई, अब दुनियावी बादशाह दीनी बैत नहीं करता था, अब दीनी बैत ये मशायखीन के हवाले हो गए। क्यों नहीं, अब आप लोग दीन को बिगाड़ दिए, दीन का नाम लेके जो है पूरे अहले बैत का खत्म खून कर दिए, दीन के नाम के ऊपर आप लोग बहुत फतने करे, लिहाजा अब दीन से आप लोग दूर हट जाइए, आप दुनिया चला लीजिए, आप दुनिया की हुकूमत कर लीजिए, आप दुनिया की वफादारी की बैत ले लीजिए, दुनिया चलाइए, अब दीन इनके हवाले कर दीजिए। तो अब उसके बाद से अब ये पूरा मामला इसी तरीके से चलते रहा कि हुसैन बसरी है कि मारूफ कर के जुनेद बगर या बड़े बड़े शुयूख किराम मुसल दीगर सिलसिलों में ये बैत इस तरीके से शुरू हुई, वरना पहले बैत सिर्फ एक ही होती थी। तो इस्लाम में जैसा गरीब नवाज सरकार फरमाएं कि ये बुनियाद इस्लाम ला इलाहा इल्लल्लाह की तजदीद हुई, वहाँ से एक नया एक मिजाज बना, एक बिल्कुल एक बात समझ में आ गई कि हक क्या है बातिल क्या है, वरना क्या बात है। एक साहब मेरे से बड़ी बहस करने लगे इसी के ऊपर दलाइल के, नहीं यजीद सही था फलां था ये था। मैं बोला देखो भाई अब तक तुम ठान लिए कि यजीद की तारीफ करने के लिए तो मेरे तमाम दलाइल बेकार हो जाएंगे और वक्त तुम्हारा भी ज़ाया मेरा भी ज़ाया, मैं भी नहीं मानूंगा। तब एक काम करते हैं, इत्तेफाक से मैं मक्के में था उस वक्त, मेरा एक काम करते हैं चलो तुम मैं दोनों उम्रा करेंगे, काबतुल्लाह बाबे मुल्तजिम पे जाएंगे, काबे का दरवाज़ा पकड़ के दुआ करेंगे, मैं एक दुआ करता हूँ तुम आमीन बोलो और तुम दुआ करो मैं आमीन बोलता हूँ, और दुआ क्या करते हैं वो पहले तय कर लेंगे। तो क्या दुआ करेंगे, अरे मैं काबे का दरवाज़ा पकड़ के बोलूँगा अल्लाह रब कायनात ऐ रब काबा मेरा मेरे आल माँ बाप का आबा व अजदाद का मेरी आल औलाद का मेरे आने वाले नस्लों का सबका खातिमा इमाम हुसैन उनकी जमात के साथ उनके झंडे के तले करे, आप आमीन बोलिए और ये दुआ आप यजीद के बारे में कर लीजिए, ये दुआ आप फरमाइए कि आपका खातिमा उसके साथ हो, दुआ कर लीजिए। नहीं करते, क्यों मालूम है कहाँ जाएंगे, मालूम है फिर बहस कैसे भाई, जब जमीर दिल जानता है कि उसका नाम लेने के बाद कौन सी जानिब जाना है तो फिर बहस किसके मुकाबले में बहस हो रही है, किसके मुकाबले में बहस कर रहे हैं आप, क्या दलाइल लेके आ रहे हैं आप, कुरान हदीस काफी नहीं है, बीस छोड़ो दस बीसों दलाइल। जब आपसे मैं बताया कुरान फरमा रहा कि मोहब्बत करो, नबी बोल रहे कि कुरान और अहले बैत को पकड़ो, उसके बाद में क्या दलाल बाकी रह गए। तो इसी तरीके से मोहब्बत इमाम हुसैन ये ईमान है, ये ईमान का जूस है। नबी पाक एक आखिरी बात बोल देता हूं, टाइम मेरे हिसाब से हो गया 30 मिनट, एक आखिरी बात देखी कि मोहब्बत का मज़ा क्या होता। बाद रिवायतों में आया कि जब सरे हुसैन अलैहिस्सलाम को लेके जब जा रहे थे कूफा से लेके यजीद के दरबार में, जब दमिश्क को उसको कुछ लेके जा रहे थे तो रास्ते में रात हो गई, तो ठहरने के लिए जब जगह तलाश करे तो इत्तेफाक से एक गिरजा था, वहाँ जाके जो है खटका मारे तो गिरजा का पादरी आया, क्या है, तो बोले हम लोग यजीद के फौजी हैं और हम लोग दमिश्क जा रहे हैं, रात में ठहरने के लिए हमको जो है जगह दीजिए। तो बोला कि ठीक है आप ठहर सकते हैं, मगर आप क्या करके क्या किस किस क्या है आपके पास, तो बोले ये इमाम हुसैन का सर है और हम उनसे जंग हुई थी, हम उनको कत्ल कर दिए हैं, उनका सर लेके यजीद के दरबार में जा रहे हैं।
तो पादरी बोला कि भाई ठीक है, मेरी भी बस मैं आपको ठहरने की इजाज़त देता हूँ, मगर इतना कर दीजिए आप कि वो सर रात भर मेरे पास रख दीजिए, वो सर रात भर मेरे पास रख दीजिए और सुबह आप जाते वक्त में वो सर ले लीजिए। तो हाँ ठीक है रखो। वो पादरी वो सर को रात भर साफ करता रहा, उनको सर के ऊपर जो खाक थी उसको साफ किया, उसको बोसे दिया, उसको बड़ी रात भर उसको बड़ी प्यार से वो सर की जो है जियारत करते रहा और सुबह उठा दे दिया। दूसरे दिन ख्वाब में देखता कि नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाए कि तू मेरे नवासे के साथ ये सुलूक करा, मैं हश्र में तेरे साथ सुलूक करूँगा। फौरन वो ईमान लाया, ईमान लाया, कलमा पढ़ा। तो देखिए कि सिर्फ सरे हुसैन से मोहब्बत की ये सिला मिली। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत, अहले बैत से मोहब्बत, सालेहीन से मोहब्बत, ये ईमान का हिस्सा है। देखिए इख्तलाफात अगर कुछ हैं भी तो उसमें हमारे को जाने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि ये उनके मरातिब के इख्तलाफात हैं, उनके मरतबों के इख्तलाफात हैं। हमारे को जो बताया गया कि वो देखिए, जैसे बाद लोग बोलते कि मैंने कुरान की ये आयत है, ये है, ये है, ये है, तो अब देखना यह है कि आपको क्या हुक्म दिया गया। आपको हुक्म दिया गया कि नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करो, यह हुक्म खुदा है, यह हुक्म रसूल है कि मोहब्बत करो। तो अब हम मोहब्बत की बातें करेंगे, अब अल्लाह सुबहानहु ताला नबी से क्या गुफ्तगू करा, किस मामले में उनकी तंबीह करा, किस मामले में उनको जो है नसीहत करा, किस मामले में उनको डांटा, किस मामले में उसको डपटा, ये आपका सब्जेक्ट थोड़ी है। आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दी गई ना कि भाई इस मामले में आप तहकीक करो, आपको हुक्म मोहब्बत करो। अब आप बोल रहे कि नहीं वापस अवतवल्ला की वो आयत है, वो फला जगह लस्ता अलैहिम बिमुसैतर है, नहीं वहाँ नबी अलैहिस्सलाम नाबीना के साथ ऐसा हुआ तो उनको ऐसा बोला गया। आपका मामला थोड़ी है, ये उनका उनके रब का मामला है ना। आपके लिए क्या हुक्म है? आपके लिए हुक्म है कि मोहब्बत करो। देखिए ईमान का बचाना फर्ज है, अपनी जान का बचाना फर्ज है, जान का बचाना फर्ज है। फिर क्या बात है, जंग अहद हो रही, तीर आ रही, हजरत तला खड़े हुए सामने, कितने तीर खाए, कितने तीर रोके से थे हजरत तला अपने हाथ के ऊपर, 70 तीर। नबी पाक अलैहिस्सलाम के सामने खड़े हुए हैं, नबी पाक ये नहीं बोल रहे कि तला तो हट जा, उल्टा क्या फरमाए, ऐ तलहा मेरे माँ बाप तुझ पे कुर्बान। तो ये मोहब्बत का मोहब्बत बताया, हालांकि खुद की जान बचाना अल्लाह की तरफ से फर्ज था, मगर नबी की जान बचाने के लिए 70 तीर खाना, तो ये मोहब्बत बताया कि मोहब्बत इस तरीके से की जाती है। मोहब्बत बेहुदा गुफ्तगुओं से ये नहीं वो नहीं में मोहब्बत नहीं होती, हमारा काम है मोहब्बत करना, अहले बैत से मोहब्बत। देखिए अब अगर अहले बैत से नहीं, नहीं नहीं वो शिया है, क्यों भाई, भाई शियाओं से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, वो जो शिया है वो जो है उनका अपना है, मगर मोहब्बत है अहले बैत तो आपका भी हिस्सा है। ये क्या बात हुई कि उन्होंने मोहब्बत करते लिहाजा हम बुरा बोलेंगे, वाह वाह वाह, आपको सिखाया गया उनसे मोहब्बत करो, उनके उनके साथ मोहब्बत से रहो, उनका जिक्र करो, उनकी उनकी, इसलिए कुरान है हदीस है। मैं समझता हूँ मेरे अपने हिसाब से जो कुछ मेरे मालूमात थे आप तक पहुँचा दिया, और दरख्वास्त यही है कि फितनों में उलझने की बजाय अपने ईमान को ताज़ा रखें, और ईमान की ताज़गी मोहब्बत रसूल, मोहब्बत अहले बैत, मोहब्बत सहाबा से, फितनों से दूर रहना। इसलिए कि हर नया मुकर्रर, हर नया स्कॉलर एक नई जो फिक्र लेके आपके सामने आ रहा है, अगर ख्वाहिश है आपको तो आप मुतकद्दमीन के स्कॉलर्स को पढ़ें, आज के स्कॉलर्स को मत पढ़ें।
आपको पढ़ना ही है तो काजी अयाज की शिफा शरीफ पढ़े, अब्दुल्ला मुहद्दिस दहलवी की मदारिज नबुवा देखे, आप अहादीस की किताबें देखें, आप पुराने बुजुर्गों की जो जो है बड़ी जो उलमा उस जमाने के उलमा दीन है उनकी किताबें देखें। मैं जितनी बातें बता रहा हूँ आप उनको सब में पाएंगे। ये आज के मुहक्किकीन जो अपनी इनफरादियत को अपनी शख्सियत को मनवाने के लिए अपनी पॉपुलरिटी को जो है उस करने के लिए ये नए नए फितने हमारे दीन में जो है बता रहे हैं, इससे आपके दीन का कोई फ़ायदा नहीं है, आपके ईमान की कोई, आपके ईमान की जिला, आपके ईमान की लज्जत वो मोहब्बत में है, और मोहब्बत में सबसे ज़्यादा मोहब्बत नबी उनकी आल से, फिर उनके असहाब से, उनकी और उनके जो है चाहने वालों से, नेक लोगों से, अवलिया अल्लाह से, सालहीन से। दुनिया का दस्तूर है ना मेरे भाई, आपके साथ अगर आपके चार दोस्त हैं एक ज़्यादा इबादत गुजार हुआ तो आप उसका ज़्यादा लिहाज करते हैं, अरे नहीं नहीं ये है बहुत नेक हैं। तो जब हमारा ये अमल है तो इसी के अमल को हम जो है क्यों मुस्तकिल नहीं करते कि वो ज़्यादा नेक थे लिहाजा उनकी ज़्यादा इज्जत करो, फिर वह बहस क्यों? अपने नेक दोस्त की तो आप तारीफ करते, दाता अली हजवेरी के बारे में बहस करते, ये कौन सा सुलूक है आपका? तो उनको भी नेक समझते थे, वो भी अल्लाह के नेक बंदे हैं तो उनका भी आप उनकी भी